हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं ये बोलता हूँ आज की वीडियो में उनके लिए लाया हूँ जो फील्ड में काम करते हैं, प्रदूषण में काम करते हैं। सांस फूलने लगता है, खांसी हो गई है, दम्मा हुआ है, चलने फिरने में सांस फूलने लगा है, सीढ़ी से उतरने चढ़ने में सांस फूलने लगा है, किसी से बातचीत करने में हिचकिचाते हैं और सांस फूल जाता है। आज उनके लिए मैं बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बड़ी चीज लाया हूँ। आप इस तरह दे सकते हैं। ये अस्थायी ओले ये सांस वालों के लिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया चीज होती है। आप इसे सुबह शाम 5-5 ग्राम गुनगुने पानी या दूध से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसे कहीं भी पंसारी दुकान से खरीद सकते हैं और हमसे खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर हमारा नंबर है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों, थैंक यू।